हेलो गाइस, इसमें हम वसीम पवार और आज मेरे साथ दोबारा से नुमान है इस व्लॉग में भी। और अभी हमारी ना बाइक ख़राब हो चुकी है, चेन कवर जो है ना अभी हम जा रहे हैं कहीं बर्ड्स को खाना खिलाने, है ना। नाम तो मुझे नहीं पता, वो बाद में मेंशन कर दूँ। मुझे यहाँ का कुछ भी नहीं पता, मुझे नाम पता ही नहीं है, तो वो ही आपको बाद में डिस्क्राइब कर देगा वेयर वी आर गोइंग। अभी हमारा चेन का जो कवर है ना वो ख़राब हो चुका है और ये भाई सही कर रहे हैं इसको। क्या हुआ है बाइक को? यहाँ पे हमारी कुछ नहीं भाई यार, वो बस चेन कवर टूट गया। चेन कवर टूट गया है। नुमान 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 जगह के बारे में बताओ। तुम पहले कब यहाँ पे आए हुए हो, कितनी दफ़ा आए हुए हो? मैं तो बचपन से इस्लामाबाद में रहता हूँ और मैं कोई अनकाउंटेबल टाइम आया, बट ये पाकिस्तान में सबसे बड़ी एवियरी है जिसमें मतलब वॉक इन ओपन एयर माहौल है और बर्ड्स वगैरह होती हैं। एक ही और ये हमारी आइसक्रीम आई है गड्डी में, आइसक्रीम मज़ा आता है। यार मैंने कैमरा भी उल्टा पकड़ा। गाइस हमने अच्छा मोबाइल में वाह कबूतर पागता हुआ। तो गाइस अभी हमने इंटर मार लिया है यहाँ पे। गाइस देख सकते हैं ये पागता मोर है। चलो मैं अपनी शक्ल नहीं दिखाऊंगा आपको, मैं एनिमल्स दिखाता हूँ। हेलो
गाइस तो हम इतनी देर यहाँ पे बैठे रहे ना गर्मी में कि बर्ड्स आएंगे और हम उनको शूट करेंगे, वो खाना खाएंगे। हम बैठ के ना थक गए कसम से। मैं तो लेट गया था लिटरली ना, पर कोई परिंदा नहीं आया। हमारे जाने के बाद आए होंगे, लेकिन जब तक हम थे तब तक कोई नहीं आया। तो गाइज़ अभी हम बस यहाँ से जाने ही लगे थे, तो यहाँ पे इसको लेक नज़र आ गई। हम लेक की तरफ आए थे। कहाँ आए हैं अभी? यहाँ पे बोट्स हम रावल डैम आए हुए हैं। हम रावल डैम आए हैं। पीछे हमारे बनी गाला है, शायद आपको नज़र आ रहा हो। नहीं नज़र आ रहा तो खैर है, खुदा जाइएगा देख लीजिएगा। बनी गाला कोई देखने की चीज़ नहीं है, शहर है। शहर नहीं है, जगह का नाम है पिंडी में। अच्छा जो भी हो, पिंडी है ये, इस्लामाबाद है ये इस्लामाबाद। तू गर्मी में ना तेरा दिमाग खुश्क हो गया दिमाग तेरा। तो अभी हम क्या सीन है हमारा? हमने खाना वगैरह कुछ नहीं खाया। हम लिटरली स्टार्विंग। हम घर अभी हम बाहर थोड़ा अभी वापस जाएंगे। कहाँ जाएंगे? और अगर रास्ते में हम सोच रहे हैं कि कमर्शियल जाके हम वहाँ पे फेमस उनकी सबसे रिफ्रेशमेंट सेंटर की चाट खाएं। यार नहीं, मुझे कुछ अच्छा खाना है, मुझे भूख लग रही है। बहुत मजे की, पता है पूरे पिंडी में मशहूर है, उससे पूछो। भाई से पेट नहीं भरता। भाई आपने रिफ्रेशमेंट सेंटर की चाट खाई भी है ना? मजे की होती है नहीं होती? इसको बताओ। सबने खाई होगी यहाँ। तो खा लेंगे। आपने भी खाई हुई है ना? नहीं खाई। तो भाई के घर वाले मना करते हैं कि बाहर से कुछ अच्छी बात है, घर का खाना उसके अलावा सबने खाई होगी। यार वो बहुत मशहूर है, टेस्टी बहुत होती है उन्होंने खाई होगी। आपने खाई है? तो क्या रिफ्रेशमेंट सेंटर की चाट खाई है कमर्शियल में? यार हम क्यों उनकी एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं? उन्होंने हमें पैसे नहीं दिए हुए, हम वीडियो में उनका नाम ले रहे हैं। नॉट स्पॉन्सर्ड। अगर आपने हमें स्पॉन्सर अगर आपने स्पॉन्सर करना है तो फ्री में खिला दें। हम वैसे अपनी ओपिनियन दे रहे हैं कि अच्छा होता है उनका कमर्शियल मार्केट में। इतना बड़ा 1 मिनट से ज़्यादा हो गई वीडियो। भाई अब क्या सीन है, चलें? हाँ बस सही हो क्या? वापस मिलते हैं नए ब्लॉग में। इसका मतलब है मरी भी हम बैठे हुए थे उसमें